यहाँ पर ये लड़का कटिंग ब्लेड को कुछ इस टाइप सा पकड़ लेता है और हॉट डॉग्स को बीच में से काट देता है। उसके बाद उसे उंगली टाइप सा बना लेता है, फिर उसके ऊपर टमाटो सॉस को डाल देता है और खीरा को एक हाथ से काटने लगता है, लेकिन उसे ठीक से काटना नहीं आता। तो वो पास में खड़ी लड़की को बुलाता है और उससे खीरा काटना सिखा दो बोलता है और लड़की की ओर देखने लगता है। फिर लड़की खीरा काटना सिखाने लगता है। लेकिन अगर आप इस झंडे का थोड़ा सा भी सम्मान करते हैं तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। उसके बाद लड़का लड़की की तरफ देखते ही देखते खीरा को काटने की बजाय अपने उंगलियों को ही काट देता है। आपका फेवरेट फूड कौन सा है कमेंट